हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का देव इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया पर। आज हमारे पास एक सैमसंग का 32 इंची नॉन स्मार्ट एलईडी टीवी आया हुआ है। तो देख सकते हैं इसमें जरा सी भी कोई साउंड नहीं है। मैं स्पीकर पे अगर आवाज़ सुनाऊँ तो देख सकते हैं जरा सा भी इसमें कोई साउंड नहीं है। मैं एक बार रिमोट से वॉल्यूम फुल करता हूँ। देख सकते हैं आप, उपलब्ध नहीं है ऐसा लिख करके आ रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं मैं रिमोट का बटन दबाया तो उपलब्ध नहीं है ऐसा कुछ शो कर रहा है इसमें। तो ये जो है ये अक्सर सेटिंग की छेड़खानी की वजह से हो जाता है। अगर ये तभी भी ठीक ना हो तो उससे पहले ये मैं बता दूं कि ये दिक्कत जो है इस टीवी में अक्सर आ जाती है। ये कई बार तो सॉफ्टवेयर वगैरह से भी दिक्कत आ जाती है। सॉफ्टवेयर आपको चढ़ाना पड़ता है, वरना सर्विस मोड वगैरह खोल के भी आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन हमने इसका प्रॉब्लम जो है वो सेटिंग से मतलब निकाल लिया है। कस्टमर ने सेटिंग के साथ कुछ छेड़खानी की थी जिसकी वजह से उसके जो टीवी में आवाज़ नहीं आ रही। तो आज हम इसी को रिपेयर करने वाले हैं। देख देख सकते हैं आप लोग, उपलब्ध नहीं है लिख करके आ रहा है इसमें। तो हम इसे ही आज ठीक करने वाले हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इसकी जो मेन्यू है उसको मेनू बटन को प्रेस करना है। ठीक है, आप इस तरह देख सकते हैं मेनू हमारा खुल चुका है। अब हम नीचे स्पीकर वाले ऑप्शन पे आएंगे। यहाँ ओके कर देना है आपको। ओके करके जब इधर आएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे बाहरी स्पीकर, स्पीकर चयन में आपको बाहरी स्पीकर लिखा हुआ दिखेगा। तो आपको सिंपली इसको सिर्फ एक बार यहाँ से राइट बटन से क्लिक करेंगे आप, तो इस तरह से आपके पास एक इंटरफेस खुलेगा, या फिर आप ओके करेंगे तब भी आपको ये खुल जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे टीवी स्पीकर पे क्लिक करना है और आपकी आवाज़ जो है वो आने लगेगी। तो मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ। देखते हैं हमारे टीवी में जो है आवाज़ आ चुकी है। सुनाना चाहते हैं तो इन स्लीपर्स के माध्यम से आप अपना सकते हैं। बिल्कुल अपना सकते हैं। देखिए हम सब जानते हैं एक्यूप्रेशर थेरेपी कितनी लाभकारी होती है। सुबह सवेरे जब आप टेलीविजन ऑन तो करते आप हैं लोग देख सकते हैं और हमारे आप टीवी में देखते हैं आवाज़ आ योगा चुकी है।